शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आसमान और रात के वक्त आने वाले की कसम, और तुमको क्या मालूम कि रात के वक्त आने वाला क्या है? वो तारा है चमकने वाला कि कोई मुतनफिस नहीं जिस पर निगहबान मुकर्रर नहीं। तो इंसान को देखना चाहिए कि वो काहे से पैदा हुआ है। वो उछलते हुए पानी से पैदा हुआ है जो पीठ और सीने के बीच में से निकलता है। बेशक खुदा उसके इयादे यानी फिर पैदा करने पर कादिर है। जिस दिन दिलों के भेद जांचे जाएंगे तो इंसान की कुछ पेश न चल सकेगी और न कोई उसका मददगार होगा। आसमान की कसम जो मेह बरसाता है और जमीन की कसम जो फट जाती है कि ये कलाम हक को बातिल से जुदा करने वाला है और बेहुदा बात नहीं। ये लोग तो अपनी तदबीरों में लग रहे हैं और हम अपनी तदबीर कर रहे हैं। तो तुम काफिरों को मोहलत दो, बस चंद रोज ही मोहलत दो।